नंबर 1, दुनिया की सबसे महंगी लकड़ी अफ्रीकी ब्लैकवुड है, जिसकी भारतीय रुपए में कीमत करीब 60 लाख प्रति किलो से भी ज्यादा है। अफ्रीकी ब्लैकवुड को तैयार होने में 60 सालों का समय लग जाता है। इस लकड़ी से फर्नीचर, बांसुरी, शहनाई सहित गिटार भी तैयार किया जाता है, जो बहुत कीमती होता है। नंबर 2, क्या आपको पता है कीवी बर्ड अंधा होता है?